आज हम अभी जा रहे हैं मार्केट। शाम को आई थिंक 6:30 बज गए हैं क्योंकि हम किसी इंतज़ार में रुके हुए थे, तो मार्केट अभी जाना था। और प्लीज़ मेरी आवाज़ पर मत जाना, थोड़ा हेल्थ इशू है, तबीयत ठीक नहीं है, इसी वजह से। तो हम रेडी सेडी हो चुके हैं, जाना बाकी है। तो अभी आपको मार्केट मिल के मिलते हैं, जो हमें ख़रीद करके लाना है। प्रोडक्ट बहुत टाइम से मिल नहीं पा रहा था, मतलब बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे। फाइनली आज दिन आया, मेरे को उसको लेके ही आते हैं आज कैसे भी करके। तो अभी चलते हैं, हम आपको दिखाते हैं मार्केट में। Lights went down when you feel lost in your shadow. Don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. सबसे पहले तो हम आए यहाँ फ़ोन दिखाने के लिए। पता नहीं क्या मेरे फ़ोन में थोड़ी दिक्कत हो रही है, तो मैंने कहा पहले इसको सर्विस सेंटर पे दिखा लेती हूँ। इधर को आने नहीं था, टाइम हो गया आउट। 5 बजे तक का टाइम था, हमें लगा सेंटर खुला हुआ है सर्विस सेंटर, तो शायद कुछ काम बन जाए, पर काम बने ही नहीं। तो हम अभी वापस जा रहे हैं अपने महल। तो यहाँ पे हमने फ्रिज परचेज कर लिया है, पेमेंट कर रहा है। इसके बाद निकलने वाली है। अभी हमें ऑटो रिक्शा रखना लेना है, रख के लेके बार्गेनिंग चल रही है बहुत टाइम से। 2000 रुपये का अंतर आ रहा था, मैंने कहा मैं दूँगी नहीं भैया, कह रहा है छोड़ूंगा। हो गया, मिल गया है। अब गोदाम से ऑटो रिक्शा वाला ले जाएगा उठा के, तो सीधा हमारे जहाँ हमने उसको एड्रेस है वहीं पे पहुँचा देगा। यहाँ से हम लोग जा रहे हैं ऐसे। बोलो ऐसा ना हो कहीं हमारे फिर चोरी करने रास्ते में ले गया। चलो देखते हैं अल्लाह वाली क्या होता है हमारा। रात का सीन दिखाती हूँ यहाँ की मार्केट का, कितनी प्यारी लग रही है। यहाँ पे ना हम लोग जब भी शॉपिंग करने आते हैं ना, मामा और हम मामी सब एक साथ आते हैं, भूसी वगैरह सब एक साथ हम। तो हम ऐसा होता था कि रात के 12-1 बजे तक हम यहाँ मार्केट में घूमते थे। तब 12 बजे फ्री होते तब घर पर निकलते थे, इतना अच्छा लगता था। अब मामा सब अलग अलग चले गए यार, हम अलग अलग हो गए, कोई बात नहीं है। पर मार्केट में अभी भी दिखाऊंगी। Lights went down when you feel lost in your shadow. Don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real. तो यहाँ मैं ढूंढ रही हूँ लहसुन जिंदगी बचाने के लिए। जगह जगह एक्सक्यूज मी मैडम, अरे आपके हस्बैंड तो बाइक एकदम सेफ चलाते हैं, लेकिन ये जो आंखों में पट्टी बांध के चलते हैं, दवाई समझ के खाना पड़ रहा है। बताइए। पहली बार ट्राई किया मैंने। अरे इसीलिए तो नई प्लेटिन है 110। फाइनली मैं तो रूम पे पहुँच गए हैं, मैंने तो चेंज भी कर लिया। अभी आए थे हम लोग, तो भाई चला गया, वो फ्रिज वाला 1 घंटे बाद आया। आधा घंटा बोला था उसने, बट वो आया 1 घंटे बाद है। तो वो उस फ्रिज उतरवा के तब वो आएगा। तो ये वाला ब्लॉग जो आज होता है करते हैं छोटा सा। फ्रिज दिखा नहीं पाई, नेक्स्ट ब्लॉग में फ्रिज दिखा दूँगी। इस तरह शूट करने की हिम्मत नहीं है बिल्कुल भी। तो फिर जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में आप सबसे, ठीक है? तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, थैंक यू।